पर आपको खांसी हुआ है और खांसी काफी ड्राई है और आपको व्हिस्लिंग माने सीटी बजने, खांस रहे हैं तो सीटी बजने की आवाज आ रही है और घर घर की आवाज आ रही है, और आपका खांसी का कारण देखे तो आप कहीं बाहर गए हैं, ठंडी हवा का झोंका लग गया है या आपको बहुत ज्यादा ठंडा लग गया है, उस कंडीशन में और सडन हो गया है, एक्यूट कंडीशन है, उस कंडीशन में Econite 30 को आप रिपीट कर सकते हैं।